तो हेलो गाइस, तो देख सकते हैं हमारा रियो बहुत इंजॉय कर रहा है, हैप्पी मूड में। हमारे बर्ड अभी कॉकटेल बर्ड भी बहुत हैप्पी में। और इधर देख सकते हैं आप, बच्चे भी अच्छे खासे बड़े हो चुके हैं माशाल्लाह। गाइस ग्रोथ देख सकते हैं बच्चों की, आप बाहर निकाल के दिखाता हूँ आपको। वाह, फुल ग्रोथ में हो चुके हैं बच्चे भी। अब इनको संडे के दिन हम हैंड फीडिंग पे ले लेंगे। 2 दिन बाद अब हैंड फीड पे ले लेंगे इनको। तो हैंड फीड कैसे कराते हैं आप लोगों को दिखाएंगे, आपके साथ शेयर करेंगे। तो वीडियो अच्छी लगी है तो आप लोग यही सोचे होंगे इतने दिन से वीडियो क्यों नहीं आ रही। तो वीडियो इसलिए नहीं आ रही थी, थोड़ा प्रॉब्लम चल रहा था चैनल का। थैंक्स फॉर वॉचिंग वीडियो गाइस।